एशियन सिजलर में भी दो ऑप्शन आता है, एक तुम्हारा देसी कॉम्बिनेशन रहता है, एक पूरा तुम्हारा सब कॉन्टिनेंटल रहता है, जिसमें तुमको नूडल्स भी हो जाएगा, राइस भी आ जाएगा। और देसी में वही चावल रहता है, मतलब पुलाव रहता है, पनीर रहता है। तो मैं तो कहूँगा कि कॉन्टिनेंटल वाला ही, कॉन्टिनेंटल ज़्यादा सही है। उसमें तुमको थोड़ा फ्रेंच फ्राइज भी दे देगा पेरी पेरी के साथ। उसमें तुम्हारा मंचूरियन वाला वो देता है, ग्रेवी मंचूरियन देता है, एक्स्ट्रा थिक ग्रेवी। और उसमें और वो हाँ उसका कॉम्बिनेशन देता है, फ्राइड राइस का और नूडल्स का, दोनों का कॉम्बिनेशन देता है। पनीर शायद पनीर भी